شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين محترم حضرات کل کے درس میں شاید ہم نے ایک حدیث آپ کے سامنے سنایا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آئے سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے آ کر کیا کہا تھا کہا تھا کہ ان لی قرابۃ میرے کچھ رشتے دار یہ حدیث پڑھے ہم کو نہیں پڑھے تو وہ آدمی آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بولتے ہیں میرے سم ریلیٹیوس ہیں رشتے دار فجر کی نماز میں بھی میں نے یہ حدیث پڑھا تھا کیونکہ ہمارا اسی سے متعلق ہے تو وہ آدمی نے آ کر کیا کہا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان لی قرابۃ میرے کچھ رشتے دار ہیں اصلہم میں ان کے ساتھ اچھا کرتا ہوں جو بھی میرے سے ہو سکا رشتے داروں کے ساتھ میں اچھا کرتا ہوں ویقطعونی لیکن وہ لوگ میرے سے دور ہوتے ہیں میں ان کو قریب کرنے کی کوشش کرتا ہوں ایسا رشتے داروں میں ہوتا ہے آپ کی جتنے بھی ریلیٹیوس ہیں پورے آپ کو نہیں چاہتے اس میں سے ایک دو کیا رہتے ہیں تمہیں اچھا ہو تو دیکھ سکتے نہیں تمہیں اچھا کھائے تو دیکھ سکتے نہیں ایسے پورے نہیں ایک آدھ رہتے ہیں تو وہ صحابی نے آ کر ایسے ہی کہا کہ میں کچھ اچھا کرنا چاہتا ہوں لیکن وہ کیا نہیں کرتے ہیں اسے یہ نہیں کرتے ہیں وہ احسن الیہ میں رشتہ داروں کے ساتھ اچھا کرتا ہوں وہ یسیئون الیہ اس کے بدلے میں بولا میرے ساتھ برا وأحرم عنهم میں ان کے ساتھ بردباری کرتا ہوں ويجهلون علي لیکن بولا میرے ساتھ جہالت کرتے ایسا ہوتا تو صحابی کا مطلب یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے اچھا ایسا کیا تمہیں ان کے ساتھ بھی سچ کرو ایسا اللہ کے نبی بولیں گے بول کے انہوں کیا کر رہے ہیں دیکھ لیتے ہیں ایسا بولی میں ایسا پوچھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا بولی ہوں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا لئن کنت قلت کأنما لیکن بات ویسے ہی ہے جیسے تم کہہ رہے ہو تو تمہارا ان کے ساتھ اچھا کرنا ایسے ہی ہے جیسے تم ان کے منہ میں راکھ بھر رہے ہو ان کی برائی کے باوجود اگر تم ان کے ساتھ اچھا کر رہے ہو تو ایسے ہی ہے جیسے تم ان کے ساتھ ان کے منہ میں کیا کر رہے ہو گرم گرم راکھ بھر رہے ہو وَلَا يَزَالُ مَعَكَ مِنَ اللَّهِ ظَهِيرٌ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ تمہارے ساتھ رہے لیکن تم کیا نہیں کرو وہ لوگ ہمارے ساتھ غلط کرتے ہیں تمہیں بھی کیا نہیں کرو غلط نہیں کرو جیسے کل کی حدیث میں ہم نے پڑھا لَيْسَ الْوَاصِلُ بِالْمُكَافِي رشتے کو ملانے والا وہ نہیں ہے جو بدلے میں ملاتا ہے جیسے کسی آدمی سے پوچھیں کیا بھائی آپ ہمارے گھر نہیں آتے بولے اچھا تمہیں ہمارے گھر کتنی بار آتا تمہیں ہمارے گھر آئے تو ہم تمہارے گھر آئیں گے یہ بدلا ہوا یہ رشتہ داری قائم کرنا نہیں ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَلَا يَزَالُ مَعَكَ مِنَ اللَّهِ ظَهِيرٌ عَلَيْهِمْ مَا دُمْتَ عَلَى ذَلِكَ سامنے والے برا کرتے جائیں لیکن تم ان کے ساتھ کیا کرو اچھا کرو تو معلوم یہ ہوا کہ رشتہ دار جو تکلیف دیتے ہیں اس پر آپ کو کیا کرنا چاہیے صبر کرنا چاہیے صبر کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ اس کا بہترین اجر اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا لیکن صبر کرنا ضروری ہے تو گزشتہ درسوں میں ہم نے سنا کہ ہمارے احسان کا سب سے پہلے مستحق ہمارے ماں باپ نہیں ہمارے ماں باپ ہیں ان کے ساتھ ہم اچھا کریں گے اس کے بعد ایک اور رشتہ جو ہمارے ساتھ آتے ہیں وہ دامادی کے رشتے ہیں ساس سسر داماد یہ سب کیا ہوتے ہیں آپس کے رشتہ دار ہوتے ہیں تو اس رشتہ داری کا لحاظ کرنا بھی ضروری ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جو داماد تھے
उनका बहुत ख्याल करते थे, नहीं बहुत ख्याल करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा फातिमा के घर गए अपनी बेटी के, फातिमा से बड़ा प्यार था किसे, बाप को। वैसे बाप बच्चों में बेटियों से ज़्यादा प्यार करता है, इसलिए कि बाप पर बेटियाँ ज़्यादा जाती हैं, माँ की तरफ से ज़्यादा बाप की तरफ क्या होती हैं, बेटियाँ ज़्यादा जाती हैं। यहाँ तक हदीसों में आता है कि जब फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आती तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जगह से उठकर खड़े हो जाते, मिश्यतुहा मिश्यु रसूलिल्लाह, वैसे चलती थी फातिमा जैसे अल्लाह के नबी चलते थे। बहुत सारी ये थी, तो बाप के लिए तड़पने वाली थी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। मक्के के उस सहन में, खाने काबा के उस सहन में, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में हैं तो अबू जहल और दूसरे जो चार बड़े बड़े सरगने थे, उन्होंने कहा कि चलो मजाक करते हैं, मोहम्मद का ठट्टा करते हैं, मजाक करते हैं, दिल हमारा दिल बहल जाएगा। अच्छा क्या करना, फुला महल्ले में ऊंट ज़बह हुआ है, ऐसा करते हैं वो ऊंट के पेट का जो गंदगी है, ओझड़ी बोटी सब ला कर, अल्लाह के रसूल सजदे में है तो लाकर क्या करें, सजदे में डाल दें, सर पर डाल दें। तो बिल्कुल वैसे ही क्या उन्होंने, बिल्कुल वैसे ही किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा के सहन में सजदे में हैं, लाकर ऊंट की ओझड़ी गंदगी सब लाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर डाल दिया। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अब्दुल्लाह बिन मसूद कौन है, कौन है अब्दुल्लाह बिन मसूद, कल पढ़े हम, बीवी गई अल्लाह के रसूल के पास सदक़े के बारे में पूछ, उनकी बीवी तो थी अब्दुल्लाह बिन मसूद की। तो अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं एक आदमी का नौकर था, मैं देख रहा था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में हैं, सर उठा नहीं पा रहे हैं, लेकिन मुझ में इतनी ताकत नहीं थी कि मैं वो हटा दूँ, अगर हटाऊंगा तो मुझे मार देंगे लोग, मैं खामोश था, मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं थी। यहाँ तक कि लोगों ने अल्लाह के नबी की बेटी फातिमा को बोला कि देखो तुम्हारे अब्बा का ये हाल है, तुम्हारे अब्बा सजदे में हैं, इन लोगों ने मजाक के तौर पर तुम्हारे अब्बा के सर पर ओझड़ी डाल दी। फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आई, आकर उसको हटाया रोते हुए, तब उतनी उम्र में बड़ी नहीं थी, अभी शादी भी नहीं हुई थी, तो ये पहला दावती कदम था दीन हक़ की राह में जो फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उठाया था। और फिर पानी डालकर बाप का सर धोया, रोती जा रही थी कि मेरे बाप के साथ ऐसा क्यों है, और फिर उस बाप के सर को क्या करती थी, साफ करती थी। बहरहाल बेटियों का बहुत बड़ा हक बाप पर बनता है और बाप बेटियों की तरबियत करता है, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जो शख्स दो बेटियों की तरबियत करे और उनकी देखभाल करे, जन्नत में वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होगा। तो कभी किसी वक्त भी दिल में न लाएं कि बेटियाँ मुसीबत होती हैं, जान बाल होती हैं, पराए धन होती हैं। लोग बोलते बेटी को कितना पढ़ पाल को क्या करे, तो भी हमारा क्या भी फ़ायदा नहीं है, बेटी एक दिन शादी करके ऐसा कैसा होता, अरे बेटी तो आपको जन्नत में ले जाती है, बेटी आपको जन्नत में ले जाती है, बेटों का तो कोई भरोसा नहीं है, लेकिन बेटी के तो बारे में है कि बेटी आपको जन्नत में ले जाती है। बैरक ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बेहद लगाव था। और मुझे ताज्जुब होता है, बहुत सारे लोग हमेशा फ़ोन करते अल्लाह शेख दुआ कीजिए मेरी बेटी बड़ी आजमाइश में है, ऐसा ना बोलते लोग, क्या बोलते हैं, मेरी बेटी बड़ी आजमाइश में है ससुराल में, ऐसा बोलते हैं जैसे पहाड़ पूरा ऐसा इनके सर पर उतर गया सर। तो अरे अभी तो आपकी बेटी के हाथों में छाले नहीं पड़े, अभी तो आपकी बेटी चक्की नहीं पीसी, हाँ जैसे फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हाथ में पड़े थे। बेटी ससुराल जाती है तो वैसे तो नहीं हो सकता जैसे आप अपने लाड़ प्यार से घर में पालते, ससुराल जाएगी तो थोड़े बहुत काम तो करने पड़ेंगे, ससुराल में थोड़ी बहुत उसे काम करने पड़ेंगे, अपने कपड़े धोने पड़ेंगे, बच्चों के शोहर के, हाँ सारा काम कुछ काम तो होगा,
तो इसका मतलब नहीं कि आप सारा क़ियामत बर्पा कर रहे हैं, लोगों बोले ऐसा सताते हैं, वैसा करते हैं, वैसा। अगर वाकई ऐसा टॉर्चर है तो आप बोल सकते हैं, लेकिन इतना भी ना हो ऐसा हम नहीं बोल सकते। थोड़ा बहुत आपके घर में रहने से और ससुराल में रहने से थोड़ा क्या होता है, फ़र्क पड़ता है। आप उसे भी बर्दाश्त ना करें, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नौकर मांगने गई थी, नहीं खादिम मांगने गई थी कि पानी सेंते सेंचते सेंचते कपड़े हाथ पर आबिले आ जाते, चक्की पीसनी पड़ती है। इतने इतना दुख अल्लाह के नबी की बेटी ने उठाया था, तो ये सारे अजर का बाइस, हाँ ये सारी चीज़ें इससे अल्लाह ताला अजर देता है। और आपकी बेटी शोहर की खिदमत करती है, बच्चों की खिदमत करती है, अल्लाह ताला उसे अजर देगा। इसीलिए तो कहा गया जन्नत तहता क़दामिल उम्मा, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। तो एक और चीज़ जिसके बारे में कहा कि हमेशा बीवी इस बात का ख्याल रखे कि बच्चों के सामने अपने शोहर को हमेशा बुलंद रखे, कभी भी डिग्रेड नहीं, ऐसा ऐसी हरकत न करे जिससे बच्चों की निगाहों में बाप की कदर घट जाए। जैसे आपने देखा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पहली वही के बाद घर आते हैं इतना परेशान हैं, तो मुल्मिनीन खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कह रहे हैं कि खतीजा मुझे डर है कि मेरी जान निकल न जाए, मैं ख़त्म ना हो जाऊँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या, मुल्मिनीन खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने क्या कहा, फ़क़ालत लह कल्ला, ऐसे कैसे हो सकता है अल्लाह के रसूल, कैसे आपकी जान को ख़तरा हो सकता है, ला युख्ज़ीक अल्लाह अबदा। क्या बात समझ में आई, शोहर परेशान है, कोई टेंशन में है, तो घर की औरत क्या करना, उसे तसल्ली देना, उसे एक बड़ा सुकून बन के ठहरना, इसी का नाम औरत, इसी का नाम औरत है। पहली औरत जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काउंसलिंग कर रही, यानी समझा रही, एक हिम्मत और हौसला दे रहे, कहा कि अल्लाह के नबी आपको अल्लाह ताला कभी रुस्वा नहीं करेगा। क्यों रुस्वा नहीं करेगा, इन्नका लतसिलुर रहीम, आप रिश्तेदारों का हक अदा करते हैं। यही बात को दो दिन से मैं कह रहा हूँ, दो दिन से यही बात तो मुझे कहनी पड़ती है कि हम रिश्तेदारों का हक कैसे अदा करें, रिश्तेदारों के साथ कैसा सलूक करें। वो रिश्ते जो माँ की तरफ से बनते हैं, कुछ रिश्ते दामादी की तरफ ससुराली रिश्ते होते हैं, सारों का एहतराम हम कम करें, कैसे करें। और एक चीज़ खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन ने कहा कि आप सच बोलते हैं, सच्चाई आपके ज़बान पर होती है, वतहमिलुल कल, नादार और गरीब लोगों का बोझ उठाते हैं, वतकसिबुल मअदूम, जो लोग कमाई नहीं कर सकते आप उनके लिए रोज़ी रोटी का बंदोबस्त करते हैं। ये सब कब, जब मक्के में थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वतक़रिब ज़ाइफ, मेहमान को खाना खिलाते हैं। मेहमान नवाजी को आज बहुत कम हो गई है हमारे पास, ज़्यादा खुशी में आए तो फर्क होटल जाए चाय पिला दो, नहीं अब वैसे वो नहीं है, बहुत कम लोगों में है, बहुत कम लोगों में अब ना तो वैसे घर रहे न तो वो जज्बात रहे लोगों में कि मेहमान बुलाए जाएं। ये भी सुन्नत है, मेहमान अपना रिस्क लेकर आता है, मेहमान जब आपके घर आता है तो अपना रिस्क लेकर आता है, व तकसीबुल मालूम व तहमिलुल कल व तकरीब वह, आप मेहमान नवाजी करते हैं। तो इस तरह का तसल्ली, इस तरह की हौसला अफजाई मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किया। तो आज के इस दर्स में मुझे मुख्तसर एक ही बात आपसे कहनी है, हम लोग जितने यहाँ बैठे हैं दो चीज़ों की ख्वाहिश तो मेरे दिल में है, आपकी दिल में भी रहे। क्या ख्वाहिश, देखिए रिस्क में बरकत आना, आप सोचते नहीं सोचते नहीं, बिजनेस अच्छा चलना, हूँ उड़ना चलना भी सबकी ख्वाहिश, सारे कस्टमर दुकान छोड़ को मेरे दुकान को आना, वो सबकी ख्वाहिश है। तो ऐसा कर सकते हैं आप, एक या अल्लाह दूसरों को भी बरकत दे मुझे भी दे। सलफ के बारे में आता है कि अपने दुकान को आने वाले कस्टमर को लोग क्या करते थे,
भाई सामने जाओ भाई, सामने कौन भी लिया नहीं फिर सुबह से, ज़रा सामने की दुकान में जाकर तुम्हें ले लो, ऐसा करते। अब इनके दुकान को आने वाले कस्टमर को क्या करते थे, सामने भेजते थे। तो दो चीज़ों की ख्वाहिश हमें हमेशा होती है कि हमारी रोजी रोटी में बरकत हो जाए, नंबर वन। दूसरा, हम जिए हज़ार बरस, हर बरस के हों सौ बरस, क्या हम जिए हज़ार बरस हर बरस के हों सौ बरस, कितने साल हो तो ये ख्वाहिश सबको है। अब किसी को सौ बरस के बुजुर्ग को भी जाकर बोलो, हजरत तुम्हें आजकल मैं मर जाने वाले हैं, मैं कहीं को मरो तू मर बाप, ऐसा ही बोलो। सौ बरस का बूढ़ा आदमी भी अगर आप उससे जाकर कहें कि साहब लगता है आप आजकल में होने वाले हैं, वो गुस्से में आ जाते हैं, बोला कि नहीं मैं क्यों मरूं भाई। तो ये ज़िंदगी से मोहब्बत की एक लंबी ज़िंदगी में जूँ हर इंसान की ख्वाहिश, लेकिन उसके वास्ते करना क्या। ये दो ख्वाहिशें, ख्वाहिशें इतनी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमां लेकिन बहुत कम निकले। हाँ, तो बहुत सारी ख्वाहिशें हमारे दिलों में हैं, हम चाहते हैं कि बहुत हो जाए, लेकिन क्या है लेकिन क्या है, मांग लाए थे चार दिन, दो आरजू में कट गए दो इंतज़ार। ज़िंदगी हमारी कितनी, चार दिन की, दो आरजू करते गुजर गई, वो आरजुआ कब पूरे होंगे, वो इंतज़ार में वो दो दिन भी क्या हो गए, वो दो दिन भी गुजर जाते हैं, एक दिन यहाँ से ऐलान हो जाता है या तो मैसेज आ जाते ना चले गए भाई। बेरक ये दो ख्वाहिशें इंसान को हमेशा होती हैं, जैसे हदीस में फरमाया गया एक रोज़ी रोटी में बरकत आ जाए, हमने अच्छा जॉब मिल जाना, अच्छे पैसे हो जाना, और दूसरा, दूसरी ख्वाहिश कौन सी, उम्र लंबी हो जाना, हमारी उम्र लंबी हो जाना। लेकिन अच्छी तरह याद रखें, उम्र में बरकत कैसे, एक आदमी 300 साल जीना 100 साल वो बरकत नहीं, एक आदमी 20 बरस भी अगर जीता है तो उसकी उम्र में अल्लाह ताला ऐसी बरकत देते हैं कि लोग उसे 2000 साल तक याद रखते हैं, 20 साल में उससे वो काम अल्लाह ताला ले लेते हैं। हाँ, हमारे कैसे कैसे लोग चले गए, मुख्तसर ज़िंदगी, लेकिन आज हम उनको याद करते हैं, उनके इल्म को याद करते हैं, उनके फ़ज़ल को याद करते हैं, उनकी खिदमात को याद करते हैं। लेकिन अगर कोई 100 बरस जिए, वो 100 बरस का बच्चा है, कुछ भी नहीं किया उसने, 100 बरस ज़िंदगी हो गई लेकिन उसकी लाइफ में कोई अचीवमेंट, कोई बड़ा काम नहीं जिसको हम कह सकें हज़रत बड़ा काम तुम्हें करे, नहीं, कुछ ना कुछ ज़िंदगी में करना है। लेकिन हमारे पास कुछ तहफ़ुज़ात हैं, कुछ हमने तहफ़ुज़ात बना लिए हैं, किसी के हाथ में क्या तो अच्छा फ़ोन एप्पल फ़ोन देखे, किसी के घर के सामने बड़ी ही गाड़ी देखे, हमारे माइंड में बढ़ गया मैं भी ये गाड़ी लेना, ज़रूरी नहीं, ये ज़िंदगी नहीं, ज़िंदगी ये आसाइश, ये ज़ेबाइश, ये मालो मता ये सब नहीं है। ज़िंदगी क्या है, मैं अल्लाह की जन्नत को हासिल करूँ, ये फौज़ अज़ीम, ये फौज़ अज़ीम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहब्बा, जो शख्स ये चाहता है, अन युबसत लहू फी रिज़्क़िही, उसके रिस्क में बरकत आ जाए, जो शख्स ये चाहता है उसके रिस्क में बरकत आ जाए, वयुसअ लहू फी अथरिही, उसकी ज़िंदगी में उसकी ज़िंदगी को, उसकी मौत को पीछे ढकेल दिया जाए, जो आदमी ये चाहता है कि उसकी रोज़ी रोटी में बरकत आ जाए, उसकी मौत को पीछे ढकेल दिया जाए, वो क्या करे, फल यसिल रहमा, वो किनशिप रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करे। देखा, दो बीमारियां एक दवा, हाँ, दो ख्वाहिशें एक दवा, दो आदमी, मुझे भी ख्वाहिश है कि मेरी रोज़ी रोटी में बरकत आए, हाँ, तो मेरी उम्र लंबी हो जाए, तो मैं क्या करूँ, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करूँ। आपकी जो भी रिश्तेदार हैं, आप रिश्तेदार चाहे किसी भी तरफ बनते हैं, तो हमेशा क्या करते हैं, माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करना, ठीक है, सास ससुर के साथ अच्छा सलूक करना, सास ससुर भी क्या करना, दामाद के साथ अच्छा सलूक करना, नहीं दामाद के साथ, आप ससुर साहब देखते, अच्छा मेरे
दामादों में कौन ज़रा तगड़े हैं, कौन ज़रा नरम हैं, वो हिसाब से उनको ब्याह करते नहीं। हमारे पास उसूल क्या है, अकीदे के हिसाब से, दीनदारी के हिसाब से। हो सकता है कि आपका वो दामाद गरीब हो लेकिन वो आपकी बेटी को हलाल निवाला खिलाए, हो सकता है कि वो आपका दामाद गरीब हो लेकिन वो आपकी बेटी को वक्त पर नमाज पढ़ाए। लेकिन ये दामाद जिस पर आप फख्र करते हैं कि वो अच्छा तगड़ा सैलरी लेता है लेकिन कभी नमाज भी पढ़ता है, कभी रोज़ा भी रखता है, कभी अकीदे में पक्का भी है, पता नहीं बच्ची को क्या रिस्क खिलाता है। तो आज हमारा जो इंसाफ सोचने की बुनियाद है वो ईमान है, तकवा, तकवे की बुनियाद पर हम फैसले करते हैं, माल और मता के उस पर हम फैसले नहीं करते। मुत्तकी गरीब हो सकता है लेकिन वो हलाल निवाला खिलाता है और नमाजों का पाबंद बनाता है और आपकी बेटी को सही अकीदे पर चलाता है, तो सारे इसमें तभी मोहब्बत होगी, तो तवाज़ुन होगी। और माँ बाप पे ऐसे ही करना, जैसे हमने हदीस में पढ़ा नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, उन्होंने कहा कि हमारे अब्बा ने चाहा कि हमारे बच्चों में से एक बच्चे को एक ज़मीन का टुकड़ा दें, एक बागीचा दें। तो अपनी माँ के पास गए, जाकर कहा कि देखो मैं फुला बच्चे को एक लैंड देना चाहता हूँ। तो माँ भी बड़ी दीनदार थी, सहाबिया थी, माँ ने क्या कहा, नहीं नहीं नहीं, जब तक आप इस पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह न बना लें मैं मानने को तैयार हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बात आई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या हर बच्चे को तुमने ऐसा दिया है? बोला नहीं अल्लाह के रसूल, ये खाली एक बच्चे को मैं देता हूँ। तब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोले, नहीं नहीं, मैं जुल्म पर गवाह बनना नहीं चाहता। तो दूसरी तरफ से सास ससुर माँ बाप बच्चों के दरमियान, दामाद और बेटी के दरमियान भी क्या करना चाहिए, इंसाफ करना चाहिए, इंसाफ करना चाहिए कि किसी दामाद को कुछ दे रहे हैं, किसी बेटी को आप दे रहे हैं, तो सारी बेटी को क्या करें, आप वैसे ही दें ताकि प्यार और मोहब्बत बाकी रहे। एक तरफा कहानी नहीं बनती है, दोनों तरफ से, दोनों तरफ से प्यार और मोहब्बत हो, लगाव हो, एकानिगत हो, इखलास हो, और सारों की बुनियाद तकवा हो। तकवा अगर दिल में है तो सारी चीज़ें मजबूत होती हैं। तो इसमें यही बात कही गई, फलयसिल रहमा, आप रिश्तेदारी का ख्याल कीजिए। इमाम नौवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि रिस्क में कुशादगी अल्लाह ताला देते हैं, इसमें मौत पीछे ढकेलने का क्या माना है, मौत कैसे पीछे, मौत पीछे ढकेल सकते क्या, अल्लाह मौत पीछे ढकेलेंगे क्या, जबकि हम मानते हैं अन्नल आजाल, मौत जिंदगी, वल अरज़ाक, वल अरज़ाक रिज़क, मुकद्दर पहले से डिसाइडेड। तो कैसा तुम्हें रिश्तेदारी करो तो ये बरकत आएगा, जबकि अल्लाह ने लिख दिया है, अल्लाह जो लिखा है एक दाना आपको बढ़कर नहीं मिलेगा। तो इसका जवाब जैसे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की आयत में, अल्लाह ताला ने सूरतुन नहल आयत नंबर 61, अल्लाह ताला ने कहा फ़ाइदा जा अजलहुम ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून। ये आयत में अल्लाह ताला कहते हैं कि जब मौत आ जाती है तो एक मिनट पहले और बाद में नहीं सकती। तो इस हदीफ में बताया गया कि आप रिश्तेदारियों का हक अदा करेंगे तो आपकी मौत क्या होगी, पीछे कर दी जाएगी, रिज़्क रोटी में बरकत होगी। तो उलमा क्या कहते हैं, अन्न हाज़िहि ज़ियादा बिल बरकति फ़ी उम्रिही व तौफ़ीक लित्ताआति व इमारति औक़ाति बिमा यन्फ़अहु फ़िल आख़िरति व सियानतिहा। तो पहले तो ये कि जो उम्र आपकी है उसी उम्र में अल्लाह ताला वो तौफीक देंगे कि आप हज़ार बरस का काम करेंगे, 40 बरस 60 बरस 70 बरस जो उम्र भी है, वो उम्र तो नहीं बढ़ेगी लेकिन उस उम्र में आप उतना काम करेंगे जितना लोग हज़ार बरसों में करते हैं, अल्लाह ताला इतनी तौफीक देगा। एक दूसरा जवाब भी उन्होंने दिया, अन्नहु बिन्निस्बत इला मा यज़हर मिन मलाइका व फिल लौहिल महफूज़ व नहव ज़ालिक। ये देखिए,
لوح محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے جو لکھ دیا ہے فرشتوں کو معلوم ہوتا، لوح محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے کہ ایک آدمی کی زندگی 60 سال ہے، 60 سال لکھ دی، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی لکھا اللہ ان یصل رحمہ، لیکن اگر وہ رشتہ داری کا حق ادا کرتا ہے تو 40 سال بڑھائے جائیں گے، لیکن لوح محفوظ میں کیا لکھے ہیں، 60 سال ہی لکھو ہے، لیکن کنڈیشن کے ساتھ، یا دنیا میں اسٹار لگاتے نہیں، ایک پیپر میں کہہ کے دیتا آفر، کیا کرتے ہیں اسٹار، ہمیں وہ اسٹار دیکھتے نہیں، آفر دیکھو وہاں چلے جاتے، وہاں گئے تو وہاں تو نہیں، کیڑے اور اسٹار بوٹ رکھیں گے، نہیں پاگلیں گے، شاپ والا کیا بولتا، کیا وہاں صحیح نہیں، اسٹار دیکھیں چھوٹا ایڈ جو دیتا ہے اس میں کیا لگاتا ہے، انہیں اسٹار لگاتا، ہم وہ دیکھتے ہیں سیدھا وہاں جا کے ہم کیا کھولتے شو روم میں، انہیں بولتا ہے لیں گے یہ آئٹم آپ کچھ آفر، وہ آئٹم آپ کو نہیں، اس کے بعد ایسا چونا لگاتا ہم نہ ہوش آتا، تو دنیا میں یہ سارا ہوتا ہے، عجیب عجیب لوگ ہیں، عجیب عجیب لوگوں کے کرشمے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو دھوکے سے بچائے رکھے، تو اس میں بتایا گیا وَقَدْ عَلِمَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ، لیکن اللہ کے علم میں ہے، فرشتوں کو معلوم نہیں ہے، فرشتوں کے لوح محفوظ میں جو ہے وہ دیکھتے، لیکن اللہ کے علم میں ہے کہ انہیں رشتہ داری حق ادا کرتا نہیں کرتا، لیکن کسے معلوم ہے، اللہ کو معلوم ہے، جیسے قرآن کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا يَمْحُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِتُ وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ، اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے، جو چاہتا ہے باقی رکھتا ہے لوح محفوظ میں سے، اور لکھنے والے کو مٹانے کا حق ہے، وہ کون، اللہ سبحانہ وتعالیٰ، لیکن ہم لوگ کیا کرنا، نیکی کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، جیسے ایک حدیث سنا کر ہم اپنی بات ختم کرتے ہیں، کہتے ہیں من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جس کو آخرت کے دن پر ایمان ہو فلیکرم ضیفہ، وہ اپنے مہمان کے ساتھ مہمان کی عزت کرے، مہمان کی عزت کرے، ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو وہ رشتہ داری کا حق ادا کرے، تو میں اتنے دن سے کہہ رہا ہوں جتنے لوگ میری آواز سن رہے ہیں سارے کیا کریں، اپنے رشتہ داروں کی لسٹ بنائیں، جب آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ کا رشتہ دار کون ہے، آپ رشتہ داری کا حق کیسے ادا کریں گے، بازو تمہارا کزن بیٹھتا تم نہ معلوم نہیں ہے میرے ماموں کا بیٹا آخر، تو اسی لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ تم نسب نامہ دیکھو، تمہارے رشتہ داروں کو تلاشو تاکہ حق ادا کر سکو، معلوم ہی نہیں تو کیسے حق ادا کر سکو، اسی لیے حدیث میں آتا ہے ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من ذنب اشدر ان يعجل اللہ لصاحبه العقوبہ فی الدنیا مع ما يدخر له فی الآخرہ من البغی وقطیعۃ الرحم، تو رشتہ داری کا حق ادا نہ کرنے کی جو سزا ہے اللہ تعالیٰ دنیا میں اسے دیتے ہیں، دنیا میں آدمی کو ادا دیتے ہیں، اسی لیے آدمی کو اس سے بچنا چاہیے، بہرکیف ہمارے پاس بہت ساری باتیں ہیں، اسی پر ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں، اور اسی لیے کہا اعرفوا انسابکم تصلوا ارحامکم، کیا بولتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تمہارا نسب نامہ کیا ہے اچھی طرح جانو، نسب نامہ کہتے ہیں لینج، لینج کے معنی ہو از یور فادر، گرانڈ فادر، وہ تمہارے دادا کون ہیں، پردادا کون ہے، کم از کم کیا ہونا لینج تم نہ معلوم ہونا، فیملی ٹری بولتے نہیں، فیملی ٹری معلوم ہونا، ہم نہ کیا آپ ہی معلوم نہیں، ہمارے باؤ ہیں روچ معلوم سے، دادا نہیں، نانا نہیں، ایسا چاہیے، اور وہ کوشش بھی کرتے ہیں، کوشش بھی کرتے ہیں، وہ باس کے بچے نانا کی گود میں جاتے تھے، کس کی نو پہچانے تو نا، بچے گود میں آئے تو نا، گھروں کو آ کو ملے تو معلوم ہوتا، تو نانا نانا سے رشتہ ہے نہ کس سے، دادا سے رشتہ، بولا اعرف انسابکم، اپنے نسب نامے تلاش کرو، فإنه لا قرب بالرحم اذا قطعت، کہا کہ آپ قریبی نسب نامے کو جانیں گے تو آپ ان کے ساتھ اچھائی کر سکیں گے، تو یہ بہت ضروری چیز ہے جس کے تعلق سے میں نے کہا ہے، اور بھی باتیں ہیں
انشاءاللہ پھر کبھی ہم سنتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیکی کرنے, رشتہ داریوں کا حق ادا کرنے کی توفیق دے. انشاءاللہ کل ہمارے ساتھ پھر تاخرات ہے, تو آپ سب لوگ پوری تیاری کے ساتھ آئیں. انشاءاللہ کل کچھ اور باتیں ہمیں اس آخری دن سے ہیں, جس آخری دن کو ہم تمام وہاں میدان محشر میں ہوں گے. میدان محشر کے کیا کیا منازل ہیں, منازل الآخرہ, آخرت کی کن کن منزلوں کو ہمیں طے کرنا ہے, انشاءاللہ کل کی اس بیٹھک میں ہم سنیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو لیلۃ القدر عطا فرمائے, اس قدر والی رات کی برکتوں سے نوازے. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا, اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا, اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا, برحمتك يا ارحم الراحمين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.